नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गुलशन और आप देख रहे हैं यूट्यूबर गुलशन। ये है Realme 2 स्मार्टफ़ोन और आज हम इस स्मार्टफ़ोन की अनबॉक्सिंग करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, कुछ सुझाव हो तो कमेंट करें और हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये है Realme 2 स्मार्टफ़ोन का बॉक्स, जो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है और इस पर लिखा हुआ मेड इन इंडिया Realme 2 स्मार्टफ़ोन। अब इस बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं। ये बॉक्स ओपन करते ही कुछ Realme 2 स्मार्टफोन इस प्रकार हमें दिखाई देगा। इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और बाहर निकालने के साथ साथ आपको कुछ और पेपर वर्क भी दिखाई देगा। और हमारा यह है Realme 2 स्मार्टफोन। ये है डायमंड कट ब्लैक कलर वेरिएंट का। इसे हम थोड़ी देर के लिए साइड में रख देते हैं और देखते हैं कि हमें बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। अब देखते हैं कि इस Realme पेपर वर्क के साथ और हमें क्या मिलता है। ये है कुछ पेपर वर्क, यानी कि आप मैनुअल गाइड्स भी कह सकते हैं इन्हें। और साथ में मिलता है हमें एक रियर बैक ट्रांसपेरेंट कवर, जिसे हम डाल देते हैं और देखते हैं कि इसमें डालने के बाद हमारा Realme 2 स्मार्टफोन कैसा दिखाई देता है, कैसी ग्रिप रहती है। और ये है हमारा चार्जर, जो हम एक नॉर्मल चार्जर 5 वोल्ट का 5.0 वोल्ट का, और इसके रियर में लिखा हुआ है ओप्पो। और ये है हमारे USB चार्जर केबल, जो USB टाइप सी नहीं है, ये एक सिंपल USB डाटा केबल है जो कि हमारा स्मार्टफोन को नॉर्मली चार्ज करेगी। यह थी ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन की फुल अनबॉक्सिंग। आपको यह कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अब इसकी स्पेसिफिकेशन पर नज़र डाल लेते हैं, ओवरऑल लुक की बात कर लेते हैं कि कैसा दिखाई देता है हमारा Realme 2 स्मार्टफोन। क्या यह एक बजट किंग होगा, फ्लैगशिप स्मार्टफोन को टक्कर दे सकता है, और इसकी लुक, ओवरऑल लुक कैसी है, क्या ये दिखाई देने में अच्छा है। आप देख सकते हैं कि हमारा यह ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन कैसा दिखाई देता है। इसके रियर में मिलता है हमें फिंगरप्रिंट सेंसर, नीचे की तरफ Realme की ब्रांडिंग और ये डबल कैमरा विद LED फ्लैश के साथ। और फ्रंट में ऐसा दिखाई देता है। फ्रंट में हमें नोस भी मिलती है, देखिए। और ये रियर साइड में डायमंड कट डिज़ाइन है। आप देख सकते हैं कैसा प्रीमियम फ्लैगशिप स्मार्टफोन लग रहा है। एक Realme 2 स्मार्टफोन की इस डायमंड कट डिज़ाइन की वजह से इसे एक प्लस पॉइंट तो मिलता ही है। चलिए अब इस ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन की फुल स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो हमें मिलती है 6.2 इंच की HD प्लस IPS डिस्प्ले। एस्पेक्ट रेशियो है 19:9 और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है 1.2%। 720 बाई 1520 पिक्सल के साथ। स्क्रीन प्रोटेक्शन के लिए हमें दिया गया है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3। यह स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन पर 2 वेरिएंट में अवेलेबल है, 3GB रैम प्लस 32GB वेरिएंट और 4GB रैम 64GB वेरिएंट। और यह हमारे पास है 3GB रैम प्लस 32GB इंटरनल स्टोरेज वाला वेरिएंट, जिसकी कीमत है 8,990 रुपये। और हम ऐसा भी कह सकते हैं कि यह एक 10,000 के अंदर आने वाला एक बहुत ही बढ़िया फ्लैगशिप किलर स्मार्टफोन साबित हो चुका है, क्योंकि हमने इसका फुल रिव्यू कर लिया है, उसके बाद हम वीडियो बना रहे हैं। इस ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन में ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है कलर OS 5.1, जो कि एंड्रॉयड 8.1.0 ओरियो का ही एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है। ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन में हमें फ्रंट में नोच दिखाई देती है, जो कि नोच की शुरुआत तो आप जानते ही हैं iPhone X से हो चुकी है। अब बजट फ़ोन से लेकर फ्लैगशिप फ़ोन तक सब नोच के साथ आने लग चुके हैं। यह स्मार्टफोन फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन पर 2 कलर में अवेलेबल है, डायमंड ब्लैक और डायमंड रेड के साथ। और कंपनी ऐसा कहती है कि हम आगे डायमंड ब्लू कलर भी वेरिएंट अवेलेबल करा सकते हैं। ओप्पो Realme 2 स्मार्टफोन में मिलता है स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर। एक गेमिंग रिव्यू के बाद हम आपको बता देंगे कि यह प्रोसेसर कैसा है।
Realme 2 स्मार्टफोन में कैमरा स्पेसिफिकेशन की बात करें तो डुअल रियल कैमरा मिलता है हमें 13+2 मेगापिक्सल कैमरा f2.2 के साथ, और फ्रंट में मिलता है हमें एक नोच में हमें दिया गया है 8 मेगापिक्सल का कैमरा f2.2 के साथ 85 डिग्री वाइड एंगल लेंस के साथ। इस Realme 2 स्मार्टफोन में हम एक समय पर 2 सिम कार्ड और एक माइक्रो SD कार्ड यूज कर सकते हैं। ट्रिपल सिम कार्ड ट्रे हमें इस स्मार्टफोन में मिलती है। इस स्मार्टफोन के टॉप फीचर की बात करें वो है इसकी स्ट्रॉन्ग बिल्ड विद डायमंड कट ग्लास बैक के साथ, और दूसरी है लॉन्ग बैटरी लाइफ जो हमें मिलती है 4230 mAh की बैटरी, और तीसरा इसका टॉप फीचर है वो है इसका लो प्राइस, क्योंकि हमें लो प्राइस में एक बहुत अच्छा बढ़िया फ़ोन दे रही है। इस Oppo Realme 2 स्मार्टफोन के साइड में हमें मिलता है पावर की, और एक दूसरी साइड मिलते हैं वॉल्यूम की। वॉल्यूम की के ऊपर मिलते हैं हमें सिम कार्ड ट्रे, जिसे हम 2 सिम और एक माइक्रो SD कार्ड यूज कर सकते हैं। यह स्मार्टफोन एक बजट किंग हो सकता था अगर कंपनी इसमें फुल HD प्लस डिस्प्ले दे देती और वही Realme 1 जैसा प्रोसेसर दे देती, तो हम इसे आज बजट किंग के नाम से जानते हैं, क्योंकि 10,000 रुपये में इतने स्पेसिफिकेशन, इतनी बढ़िया क्वालिटी सिर्फ Realme 2 स्मार्टफोन ही दे सकता था, जो कि एक बजट किंग स्मार्टफोन घोषित हो जाता। यह थी पूरी अनबॉक्सिंग और ओवरऑल स्पेसिफिकेशन इस Oppo Realme 2 स्मार्टफोन की। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, कुछ सुझाव हो तो कमेंट करें और हमारा YouTube चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें।